खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान और मिस्टर अफजल खान के तावन से ज़िला नारवाल में 100 सैलाब मुतासरा ख़ानदानों में डबल बिस्तर तकसीम किए गए और साथ साथ तमाम ख़ानदानों में उनकी मुसन्नफ़ करता ये किताब हदायत तमाम लोगों में तकसीम की गई। हम शुक्रिया अदा करते हैं मिस्टर अफजल खान का कि उन्होंने वसी पैमाने पे सैलाबज़दा लोगों की मदद की। जी, मैं नारवाल से रहने वाली हूँ। मिस्टर अफजल खान का बहुत शुक्रिया करती हूँ जिन्होंने हमें इतनी ज़्यादा सर्दी में ये बिस्तर अता किए और एक हमें तोहफे में किताब दी है।